अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वुली टेक में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो आज की वीडियो जो हम बना रहे हैं इसमें आपको हम CD70 यूरो मोटरसाइकिल का हेड में जो सा केम फिट होती है इसकी वीडियो आपको बनाएंगे कि कैसी फ़िट होती है। तो ये हम सबसे पहले हेड को लेते हैं। ये देखें, हेड चेक करें, दिखा चारों तरफ से। ये 70 यूरो मोटरसाइकिल का हेड है। ये देखें, ये इसकी ये चीज़ जो सी होती है खुली होती है। ये देखें, ये तो ये जौन सी केम की पतली वाली साइड है, ये अंदर की साइड भी जाएंगे। ये इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे क्योंकि नीचे से ऑयल पहुंचने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उतनी देर में ये खुश्क चल जाती है, तो इसलिए ऑयल डाल देते हैं ताकि खुश्क ना चले। ये देखें, ये जो सा छोटे बैरिंग वाली साइड है ये अंदर की साइड में जाएगी। ये देखें, ये दूसरी साइड भी दिखाओ, ऊपर वाली साइड। ये देखें, ये देखें, ये बिल्कुल इसके बराबर आ गई, तो ये फिट हो गई। दूसरी साइड भी दिखा, ये देखें, ये घूम रही है, इसका मतलब है ये फिट हो चुकी है। ये देखें, ये इसके अंदर ऑयल डाल दें। ये देखें, ये तो केम तो फिट हो गई है इसमें।